अशफाक मेंबरनी उठवला आवाज आणि महावितरण अधिकारी झाले जागे। तर मंडळी, याबाबत मिळालेली अधिक माहिती अशी की सोलापूर शहर परिसरातील मीना बाजार येथे 3 दिवसापूर्वी सायंकाळी 10 वाजण्याच्या सुमारास लाईट गेले होते। त्यामुळे तेथील व्यापारी हे चांगलेच हैराण झाले होते, कारण सध्या रमजानचा महिना सुरू आहे। अशातच हिंदू मुस्लिम बांधव हे खरेदी करण्यासाठी मीना बाजारला येत असतात आणि लाईट नसल्यामुळे ग्राहक आणि व्यापाऱ्यांना याचा नाहक त्रास सहन करावा लागत असल्यामुळे संबंधित मीना बाजार येथील व्यापाऱ्यांनी अशफाक इस्माईल बागवान उर्फ मेंबर यांना आपल्या समस्याबाबत कल्पना दिली। कारण अशफाक मेंबर हे मीना बाजार येथील व्यापारी संघटनेचे संचालक आहेत। असो, अशफाक मेंबर यांनी शुभराय आर्ट गॅलरी येथील मिनी महावितरण कार्यालयाला फोनद्वारे संपर्क साधला व ते म्हणाले की 2 ते 3 तासात लाईट येऊन जाईल। परंतु 3 तास उलटूनही लाईट आले नसल्यामुळे अशफाक मेंबर हे व व्यापारी मिळून रात्री 1:30 वाजण्याच्या सुमारास शुभराय आर्ट गॅलरी येथील मिनी महावितरण कार्यालयात पोहोचले आणि लाईट संदर्भात विचारणा केली। पहा। चांगला होतो बोला सर। अधिकारी आहे बरोबर, चांगलं टेक्निकल अधिकारी काय ते सॉल्व्ह करा की मग फक्त विषय तुम्हाला तिथं जावा, तिथं सांगितलं। आता कुठे आहे की त्यांना सांगितलं इंदौर जलबी आहे की मैं तिकडे जाऊन आणि पूरा साड़ी है ना उसके नीचे काम चल रहे हो साथ में बनाओ। दरम्यान सदर विद्युत वितरण कर्मचाऱ्यांनी आता काही होऊ शकत नाही, उद्या नक्की लाईट येऊन जाईल असे सांगितले। पण दुसऱ्या दिवशी काही लाईट आले नाही। त्यामुळे संतप्त झालेल्या अशफाक मेंबरनी थेट सोलापुरातील मुख्य महावितरण कार्यालय म्हणजेच जुनी मिल कंपाऊंड येथील महावितरण कार्यालयाला मीना बाजार व्यापारी संघटनेच्या लेटर पॅडवर एक निवेदन सादर करत एक आवाज उठवला। इसमें जो लाइट बंद है 3 दिन से जुनी मिल कंपाउंड के ऑफिस में आई है। कार्यकारी अभियंता महाराष्ट्र राज्य विद्युत जुनी मिल कंपाउंड यहाँ आकर अर्ज देकर हम समझा रहे हैं कि हमारे मीना बाजार में जो 2 से 3 दिन से लाइट का प्रॉब्लम चल रहा है, बेगमपेट के रहवासियों को ये प्रॉब्लम आप सॉल्व करो। इसलिए हम परिमंडल अधिकारी को जुनी मिल कंपाउंड के लिए आकर बोल रहे हैं। हमारे साथ जमादार साहब भी हैं। बस हम आपसे दरख्वास्त करते हैं कि जल्द से जल्द साहब ये काम कर दें। साहब आपको ये वीडियो भेज रहा हूँ। व लगेचच महावितरणचे अधिकारी आणि कर्मचारी हे खडबडून जागे झाले आणि ते मीना बाजार येथील विद्युत वितरणचे काम करण्यास सुरुवात केली। ज्यावेळेस अशफाक मेंबर यांनी विनंती केली त्यावेळेस मात्र महावितरणचे अधिकारी व कर्मचारी हे कानाडोळा केले आणि ज्यावेळेस अशफाक मेंबरनी आवाज उठवला, निवेदन दिले, त्यावेळेस मात्र आपले महावितरण अधिकारी व कर्मचारी हे खडबडून जागे झाले। वा रे वा। असो, दरम्यान सदर मीना बाजार येथील समस्या दूर केल्याबद्दल अशफाक मेंबर यांचे मीना बाजार व्यापाऱ्यांनी आभार मानले आहे। पहा। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम माजिद खान है। मैं आयान फैशन बेगमपेट से बोल रहा हूँ। मेरी दुकान है यहाँ पर मीना बाज़ार में। पिछले 2 दिनों से यहाँ लाइट की इतनी तकलीफ थी। सैटरडे रात में जो लाइट गई यहाँ पर, कोई आके पूछने वाला नहीं, कोई बोलने वाला नहीं, पूरे कारोबार का नुकसान हुआ। फिर उसके बाद हम अशफाक मेंबर साहब पर गए, उनसे रिक्वेस्ट की और रात में शुभरा टावर ऑफिस गए, वहाँ पर उन्होंने निवेदन दिया। फिर नेक्स्ट डे वो जूनी मिल कंपाउंड गए, वहाँ पर जाकर मैडम से उन्होंने सामने उन्होंने मुलाकात ली, एप्लीकेशन दिया और फ़ौरन काम शुरू हुआ और अभी लाइट की कोई तकलीफ नहीं है और ये प्रॉब्लम पूरा सॉल्व हो गया है। बेगमपेट बीजापुर बेस मक्का मस्जिद के सामने मक्का बुक सेलर हमारी कुरान मस्जिद की शॉप है। 2-3 दिन पहले इधर लाइट का बहुत प्रॉब्लम हुआ। 2 दिन लाइट चली गई थी, कोई इधर देखने के लिए तैयार नहीं था। सबको बोले कि लाइट गई है, 2 दिन से कुछ प्रॉब्लम है, पता नहीं है बोल रहे। फिर उसके बाद हमारे अशफाक मेंबर को बताने के बाद वो ऑफिस को जाकर अर्ज दिए। अर्ज देने के बाद 2 दिन के बाद लाइट आई। अब तक तो कोई लाइट का प्रॉब्लम नहीं है। व्यापारी को 2 दिन बहुत तकलीफ हुई लाइट जाने से। रमज़ान का महीना चल रहा था, मस्जिदों में भी तकलीफ हुई, बाज़ार में सभी दुकानों को तकलीफ हुई। जैसा कारोबार में जो कारोबार का वक्त था उस वक्त 2 दिन तक लाइट नहीं थी। जो अभी तो कोई प्रॉब्लम नहीं है लाइट का। अशफाक मेंबर ने जूनी मिल कंपाउंड में जाकर अर्ज दिया। अर्ज देने के बाद अभी काम तो अल्लाह के फजल से पूरा हुआ। अब तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। अशफाक मेंबर ने बहुत साथ दिया। बहुत बार जाकर उन्होंने जूनी मिल कंपाउंड में शुभरा टावर में साहब को बताया, तो बताने के बाद उन्होंने पूरा काम किया। अभी तो कोई लाइट का प्रॉब्लम नहीं है।